ऐसी क्या चीज़ है जो बच्चों को डरा रही है? हमें शेर को डरा के दिखा। दोस्तों आप लोग फनी वीडियोस तो बहुत देखते होंगे, लेकिन आज हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर आए हैं जिन्हें देखने के बाद आप लोग हंसते हंसते लोटपोट हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब इस मोहतरमा को देखिए। इस मोहतरमा को अपने बॉयफ्रेंड के ऊपर चढ़ने की कुछ ज्यादा ही चुल मची हुई होती है। फिर इसका अंजाम तो आप खुद देख सकते हैं। अब इस लड़के को देखिए। ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को कुछ अलग ही अंदाज में प्रपोज करना चाहता था, लेकिन बीच में दूसरी लड़की ने आकर सारा काम ही खराब कर दिया। अब इस पापा की परी को देखो। लगता है कोई भैंस नाच रही हो। खैर पापा की परी जो ठेरी उड़ने की कोशिश तो करेगी। जब पापा की परियों की बात चल ही रही है तो ये वीडियो भी देखनी बनती है। ये सब देखने के बाद तो मेरे मन में एक ही विचार आता है, हे भगवान तू अब धरती पे अवतार क्यों नहीं लेता? ये सब क्या देखना पड़ रहा है हमें। अब इस पापा की परी को देखो, जो खुद को पतला साबित करने के लिए सरिये के बीच एक छोटे से गैप से निकल जाती है, जिसे देखकर माँ के मगरमच्छ में भी जोश चढ़ जाता है और जो जोश में वो होश खो बैठता है। फिर देख ही लो। I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the bank, legacies. आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाइए।